बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम नाज़रीन। आज जुमेरात 7 दिसंबर और आने वाले मज़ीद 8 से 10 रोज़ के दौरान मुल्क भर का मौसम कैसा रहेगा, खुश्क सर्दी का खात्मा कब होगा, बारिशों के लंबे सिलसिलों, धुंध और स्मोक के हवाले से बड़ी अपडेट के साथ हाज़िर हूँ। मौसम की हर अपडेट से बाखबर रहने के लिए चैनल को सब्सक्राइब और वीडियो को लाइक कर दें। ताज़ा तरीन अपडेट के मुताबिक मुल्क के ज़्यादातर इलाकों में सर्द और खुश्क मौसम का सिलसिला जारी। अलबत्ता शुमाल मशरकी पहाड़ी इलाकों, कश्मीर, गिलगित बल्तिस्तान, खैबर पख्तूनख्वा और बालाई पंजाब में सर्दी की शिद्दत में इजाफा और कोहरा पड़ने की इतलात भी मौसूल हो रही हैं। आने वाले दिनों के दौरान भी मुल्क के ज़्यादातर इलाकों में मौसम सर्द और खुश्क ही रहने की तवक्को। बारिशों का खास इम्कान मौजूद नहीं। अलबत्ता 12-13 दिसंबर से 15-16 दिसंबर के दौरान मरी, रावलपिंडी, इस्लामाबाद, खिता पटोहार, नारोवाल, सियालकोट समेत शुमाल मशरकी और बालाई पंजाब, खैबर पख्तूनख्वा, कश्मीर, गिलगित बल्तिस्तान के मुख्तलिफ इलाकों में गरज चमक के साथ बारिश, पहाड़ों पर बर्फबारी और